गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू वीडियो। इस वीडियो में हमारे पास एक नया एसी व्हीकल आया है। इस व्हीकल में कूलेंट कंजम्पशन और इंजन एबनॉर्मल नॉइज़ की साउंड आ रही है। कस्टमर का ये कहना है कि गाड़ी से अजीब सी आवाज़ आ रही है। फर्दर हमने इसको डायग्नोस करने में पाया गया कि इसमें वाटर लीकेज मतलब कूलेंट लीकेज हो रहा है। कूलेंट लीकेज वो भी वाटर बॉडी की साइड से हो रहा है। जब इसको सही से चेक करा गया तो चेक करने में पाया गया कि कूलेंट जो है इम्पेलर जो एरिया होता है वाटर बॉडी का, इम्पेलर एरिया से लीकेज होना शुरू हो गया है, जिसके लिए फर्दर डिसमेंटलिंग करी गई वाटर बॉडी की और चेक करा गया तो पाया गया कि इसका इम्पेलर ख़राब हो गया है, जिसके लिए हमें कंप्लीट वाटर बॉडी रिप्लेसमेंट करना पड़ा। वाटर बॉडी रिप्लेसमेंट करने के बाद गाड़ी की कंडीशन सही हो गई थी। ऐसी वीडियो के लिए बने रहें ब्लॉग में। लाइक, शेयर एंड कमेंट।